अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त से कहवे की रेसिपी लेकर आई हूँ। अगर आपको पुरानी खांसी है या आप कोविड के पेशेंट हैं और जिस तरह से आजकल ओमिक्रॉन बहुत तेज़ी से स्प्रेड हो रहा है, स्पेशली बच्चों के अंदर, उसमें आप ये बच्चों को बना के रात सोने से पहले दीजिए। इंशाअल्लाह बच्चे और बड़े जो भी हों बहुत तेज़ी से रिकवर हो जाएंगे। इस कहवे की रेसिपी को स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं 4 कप पानी ले रही हूँ इस कहवे के लिए। मेरा अपना भी गला आजकल कुछ ख़राब चल रहा है। और अब मैं इसके अंदर 2 इंच का अदरक का टुकड़ा ऐड करूँगी। इसको मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। छोटे पीसेस में कट करेंगे तो बहुत अच्छा इसका अरोमा पानी के अंदर आ जाएगा। साथ ही मैं इसके अंदर 6 अदद लौंगे ऐड करूँगी और 2 इंच के 1-1 इंच वाले दालचीनी के टुकड़े ऐड करूँगी। अगर आपको बलगम वाली खांसी है तो आप दालचीनी ऐड कर लीजिए, वरना करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे ही पानी में उबाल आ जाए, हल्की आंच कीजिए, ढककर इसको इतना पकाइए कि 2 कप पानी रह जाए। तकरीबन 15 मिनट लगेंगे और 15 मिनट बाद मैं आपको क्लिप दिखा रही हूँ। आप करीब से देखिए कि पानी कितना कम रह गया है। इस कहवे को आप दिन भर किसी भी वक्त पी सकते हैं, लेकिन बेस्ट रिज़ल्ट के लिए आप इसे बेड टाइम पर पीजिए। इस कहवे में आप टेस्ट के लिए शहद या शक्कर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इस होम रेमेडी को आप वायरल इन्फेक्शंस के लिए, कोविड के दौरान, कफ़ के दौरान, फ्लू के दौरान, किसी भी दौरान पी सकते हैं। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।